Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all, date 19/8/20 as W then day is today Wednesday. Read and write sound of E. आज हम करेंगे sound of E. अब देखो उससे पहले हम A और E की साउंड कैसे होती है वो देखेंगे. A की साउंड क्या होती है? ए. A की साउंड क्या होती है? ए. और A की साउंड ए. ओके, ये आपको याद रखना है. अब हम करते हैं एक ही साउंड स्टार्ट. आज हम आपको 2 लेटर वर्ड ही करवाएंगे एक ही साउंड में. ओके, एक ही साउंड ए और डी की साउंड क्या बताई थी आपको? डे. ई डी. अब हमने यहाँ पे इनको 2 वर्ड्स में लिख दिया है. ई डी एड. ई की साउंड ए और डी की साउंड ड. एड. अब ए की साउंड क्या होती है? ए और जी की साउंड ग. एग. ई की साउंड ई. ई की साउंड क्या होती है? ए और एन की साउंड न. तो क्या बना? एन. ई की साउंड ए और टी की साउंड ट. ए ट एट. ओके बच्चों, आज आपको यही 4 वर्ड्स करने हैं एक ही साउंड में. और आप इनको अगर आप ऐसे यहाँ पे क्लाउड बना के यहाँ पे ई लिखा डी ची एन टी और ऐसे करते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं. अगर आपसे ऐसे नहीं होता है तो आप इसको सीधा लिख लीजिए बस. यहाँ पर कैसे लिखेंगे देखो. ई डी एट. ई जी एग. ई एन एन. ई टी एट. ओके, आप जो मैं लास्ट में लाइन लिखी आप यहाँ पे फ्रंट में लिख के उसको सेम एज राइट करेंगे. और कैसे? रीड कर करके साउंड्स के साथ. ओके.